हेलो फ्रेंड्स, ये है वोल्वो S60। इसमें एक फोल्ड आ रहा है। इसमें क्या हो रहा है, ये जो डोर है ना, डोर, इसको अपन देखिए, ये आवाज़ कर रहा है ऐसे। अपन कांच को चढ़ा तो आवाज़ करता है, तो इसको अपन खोल के बताते हैं आपको इसमें क्या फोल्ड है। बंद कर दो। तेरे चलिए फ्रेंड, हमने ये पूरा निकाल लिया। जिसका आपको दिखाया नहीं, ये वैसे निकाल लिया, अपना कांच निकाल लिया था। अब ये बाहर निकाल के देखते हैं इसमें क्या फोल्ड है। देखिए इसमें क्या है, ये जो इधर है ना, मिट्टी आई हुई है, इसके लिए इसमें आवाज़ आ रहा है। हम इसको क्लीन करके फिर आपको फिटिंग करके चलिए। देखिए फ्रेंड्स, हमने जिसको चढ़ा रहा है वो भी उतार रहा है। देखिए फ्रेंड्स, आवाज़ नहीं आ रहा है। अभी फिटिंग करके वो बताता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, हमने फिटिंग कर दिया। अभी इसको आपको चढ़ा के बताते हैं, कोई आवाज़ नहीं आ रहा है।